व्यू यहाँ का। भाई ऐसे ही हम लोग चल रहे हैं भाई। यहाँ जाएंगे तो यहाँ का व्यू ये बाउंड्री है भाई। बाहर क्या है वो भाई, यार गजब यार दिख रहा है यहाँ से व्यू, गजब दिख रहा है, गजब यार ना, गजब का व्यू दिख रहा है भाई ना। ये नदी गया है बीच में जैसा लग रहा है। अभी हम लोग विजयगढ़ किला से ऊपर से देख रहे हैं। विजयगढ़ किला की ये बाउंड्री है भाई, और बाउंड्री से मतलब देख सकते हैं कैसे दिख रहा है व्यू, काफ़ी खूबसूरत दिख रहा है भाई। अभी हम लोग यहाँ से देख रहे थे तो मतलब यहाँ का व्यू गजब है। हमको लगता है कि नीचे कोई झरना आवाज़ आ रहा है, इधर तो कोई आवाज़ आ रहा है, इधर दिखाई नहीं दे रहा है भाई क्योंकि हम लोग काफ़ी ऊंचाई पे हैं। देखिए यहाँ पे बीच बीच में घर भी है, हमको लगता है कोई गांव है छोटा सा, और एक नदी भी वहाँ पे है। काफ़ी अच्छा व्यू दिख रहा है विजयगढ़ किला से, अपने सोनभद्र का व्यू।